देखो स्टेयरिंग कितना, ये इतना सारा घुमा रहा हूँ तो भी टायर लेफ़्ट राइट नहीं हो रहा है बराबर से। ये देखो इतना सारा घुमा रहा हूँ और टायर बहुत माइनर सा चेंज। इसके बाद तो अच्छे से चल रहा है, ये एक राउंड पूरा करने के बाद तो अच्छे से चल रहा है। आवाज़ आ रहा है लोखंड टाइप का कुछ।